अस्सलाम वालेकुम। कभी कभी इंसान पर हिचकी लग जाती है तो थोड़ी देर बाद रुकती है और कभी कभार तो बहुत ज़्यादा टाइम तक रुकती है। तो इसके लिए आपको एक इनो साशे लेना है और एक गिलास पानी में हल करके पीना है। इससे क्या होगा, इससे आपकी मैदे की एसिडिटी यानी तेज़ाबियत ख़त्म हो जाती है। दूसरी नंबर पर मैदे की बदहज़मी दूर हो जाती है और गैस ख़त्म हो जाती है। अगर दिल की मरीज़ हो या हाई ब्लड प्रेशर की मरीज़ हो या किडनी के मरीज़ हो तो इनो उसके लिए सही नहीं है। अपनी सेहत का ख्याल रखें। खुदा हाफिज़।